वो सुबह उठते ही बहुत ज्यादा छींक आती है और वो बिल्कुल एकदम जैसे ना वो हो जाता है कि मम्मी अभी कुछ मत बोलो। उसकी एज है 30 इयर्स, बट ये प्रॉब्लम उसको है, छींके आती है। बहुत ज्यादा। मुलट्ठी पाउडर लीजिएगा। हाँ। मुलट्ठी पाउडर को देसी घी में मिक्स करिएगा। हाँ जी। थोड़ा पानी जैसा कर लीजिएगा उसको। हाँ जी। उसको नाक में डालना शुरू करिएगा। अच्छा। 7 दिन डाल दीजिएगा अच्छा। लगातार। उसके बाद उनको बोलना छींक मार के दिखाओ, नहीं मारेंगे। ओ